Hello all, I Jatin welcomes you all to our YouTube channel A to Z Softech. Here you will get educational videos related to NCERT subjects and technical subjects based on computer science. If you find our videos helpful to you, please like and share the videos, do subscribe the channel and hit the bell icon to get updates about new videos. To get more clarity on the topic, watch the video till the end. Please feel free to post your queries in the comment section just below the video. You can reach to us using our email, WhatsApp and Telegram channel. The link is provided in the description box below the video. You can find our video using hashtag JatinSir, hashtag A2ZSoftTech. Now, let's start with the topic. So today we are discussing about micro instruction sequencing. Earlier we have discussed about instruction format, okay, types of instruction, type of control unit. There are two types of control unit, hardwired, microprogrammed. Okay, now the thing is micro instruction sequencing. Now what is the significance of sequencing? It is not possible that you have only execute one instruction at a time. Okay, ऐसा नहीं है कि आप सिर्फ एक ही instruction execute करोगे एक बारी में. अगर आपने कोई program बनाना है, कोई computer पे कोई काम करना है, so that will only have one instruction. There may be a possibility that it may have a sequence of instructions, means multiple instructions may be there, 2, 3, 5, 20, 25, any number of instructions must be there. So there must be sequencing in between the instructions, like which instruction is going to execute one first, then which one will be the second, and so on. So that phenomenon is known as micro instruction sequencing. Okay, now basic task. What is a basic task? Micro instruction sequencing ka matlab kya hai basically? That this task is performed by microprogrammed control unit. This task is performed by microprogrammed control unit. Now, ye maine aapko bataya ki sequencing kya hoti hai. जब भी माइक्रो प्रोग्राम कंट्रोल यूनिट में कोई नंबर ऑफ इंस्ट्रक्शंस आप एग्जीक्यूट कराओगे तो उसको आप माइक्रो इंस्ट्रक्शन सीक्वेंसिंग कहोगे. ओके, नाउ माइक्रो इंस्ट्रक्शन सीक्वेंसिंग क्या करेगी? एज इट्स नेम सीक्वेंसिंग, सीक्वेंस मींस नेक्स्ट, नेक्स्ट अपकमिंग, अपकमिंग इंस्ट्रक्शन के बारे में बताएगी. ओके, क्या करेगी? अपकमिंग इंस्ट्रक्शन के बारे में बताएगी. व्हाट इज सपोज टू बी डू माइक्रो इंस्ट्रक्शन सीक्वेंसिंग? गेट नेक्स्ट माइक्रो इंस्ट्रक्शन फ्रॉम कंट्रोल मेमोरी. कंट्रोल मेमोरी से नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन को फेच करना या रीड करना इज नोन एज माइक्रो इंस्ट्रक्शन सीक्वेंसिंग. ओके, माइक्रो इंस्ट्रक्शन क्लियर है? दोज इंस्ट्रक्शंस व्हिच परफॉर्म्ड माइक्रो ऑपरेशंस आर नोन एज माइक्रो इंस्ट्रक्शन. एंड व्हेन यू आर प्रोड्यूसिंग अ सीक्वेंस ऑफ माइक्रो इंस्ट्रक्शंस, देन दैट फिनोमेना इज नोन एज माइक्रो इंस्ट्रक्शन सीक्वेंसिंग. ओके, नाउ सीक्वेंसिंग कैसे होगी? नेक्स्ट जो इंस्ट्रक्शन है, नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन जो भी आ रही है मेमोरी से, कंट्रोल मेमोरी से, उसको उठाना, दैट इज माइक्रो इंस्ट्रक्शन सीक्वेंसिंग. ओके, नाउ सेकंड इज माइक्रो इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूशन. अब माइक्रो इंस्ट्रक्शन की एग्जीक्यूशन कैसे होगी? एग्जीक्यूशन जब कंट्रोल मेमोरी की बात करते हैं या कंट्रोल यूनिट की बात करते हैं, देन जो एग्जीक्यूशन है इट मीन्स प्रोडक्शन ऑफ कंट्रोल सिग्नल. Execution means production of control signals. It means this micro instruction execution generate control signals needed to execute the micro instruction. So micro instruction execution ke phase mein kya hoga? It generates the control signal. Jab aapke paas control signal generate hoga, it means you are executing that micro instruction sequence. Okay, and jo control signal generate hoga, and that control signal is supposed to do what? That control signal is needed to execute the micro instruction. That control signal is needed to execute the micro instruction. Okay, now next is designing consideration of micro instruction sequencing technique. Kis tarike se aap sequence banayenge, us sequence ko banane ke liye jo main considerations honi chahiye design karne ke liye, usko padhte hain. Now first one is size of micro instruction. By micro instruction agar chota hoga तो बड़ा होगा, तो कम एड्रेसेस होंगे, ज़्यादा एड्रेसेस होंगे, कम डेटा होगा, छोटे ऑपरेशंस करने हैं, बड़े ऑपरेशंस करने हैं. सो दैट डिपेंड्स ऑन द साइज ऑफ माइक्रो इंस्ट्रक्शन. मिनिमाइजिंग साइज ऑफ कंट्रोल मेमोरी रिड्यूसेस द कॉस्ट ऑफ दैट कंपोनेंट.
जितना छोटा साइज यूज करोगे उतना ही उसका कॉस्ट भी रिड्यूस होगा, बिकॉज बहुत ज्यादा मेमोरी यूज करोगे इट मीन्स बहुत ज्यादा कॉस्ट इन्वॉल्व होगा। नेक्स्ट, एड्रेस जनरेशन टाइम, जितना ज्यादा टाइम लोगे उतना ही आपका प्रोसेस स्लो होगा। ओके, एड्रेस जनरेशन टाइम टू रिड्यूस द टाइम फॉर एग्जीक्यूशन ऑफ माइक्रो इंस्ट्रक्शन। एग्जीक्यूशन टाइम हमेशा हमें रिड्यूस करना है, कॉस्ट हमें रिड्यूस करना है, बट इतना रिड्यूस नहीं करना है कि आपको कुछ ऑपरेशन परफॉर्म ही ना कर पाओ। ओके, कॉस्ट रिड्यूस करना है, साइज रिड्यूस करना है, प्लस एग्जीक्यूशन टाइम रिड्यूस करना है। एग्जीक्यूशन टाइम रिड्यूस करने का मतलब क्या होता है, ऐसा नहीं कि आपको 2 घंटे लग रहे हैं इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट करने में। सो जितना कम टाइम लगेगा उतना ही फास्ट आपका ऑपरेशन परफॉर्म होगा। ओके, ये 2 पॉइंट्स हैं, साइज ऑफ माइक्रो इंस्ट्रक्शन एंड एड्रेस जनरेशन टाइम। इन दोनों पॉइंट्स से आप माइक्रो इंस्ट्रक्शन सीक्वेंसिंग टेक्निक को जनरेट कराएंगे। बेसिकली ये दोनों पॉइंट्स हैं जो कंसिडरेशन में देखे जाएंगे। नाउ ड्यूरिंग एग्जीक्यूशन ऑफ अ प्रोग्राम, जब भी आप प्रोग्राम एग्जीक्यूट करोगे, एड्रेस ऑफ नेक्स्ट माइक्रो इंस्ट्रक्शन टू बी एग्जीक्यूट, बिकॉज जब तक नेक्स्ट माइक्रो इंस्ट्रक्शन का एड्रेस नहीं आएगा तब तक आपको प्रोग्राम में नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन कौन सी आनी है ये भी नहीं पता होगा, और जब तक इंस्ट्रक्शन का नहीं पता होगा तब तक एग्जीक्यूशन नहीं हो पाएगी। ओके, सो जो एड्रेस ऑफ नेक्स्ट माइक्रो इंस्ट्रक्शन है वो कैसे आएगा, इट कैन बी डिटरमाइंड बाय इंस्ट्रक्शन रजिस्टर, या तो इंस्ट्रक्शन रजिस्टर से वैल्यू उठाएंगे कि कौन कौन सी वैल्यूज अब नेक्स्ट आ रही है। ओके, ये वंस पर इंस्ट्रक्शन साइकिल होगा। ओके, वंस पर इंस्ट्रक्शन साइकिल, वाई सो, बिकॉज जब भी आप फेच करोगे इंस्ट्रक्शन, इंस्ट्रक्शन को फेच करने के बाद वो उसका एड्रेस रीड करेगा, तो एक ही बार एड्रेस रीड होगा, उसके बाद वो ऑपरेशन परफॉर्म होगा, फिर नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन आएगी उसको फेच करोगे फिर उसका एड्रेस रीड होगा। सो ये इंस्ट्रक्शन साइकिल में एक ही बार ऑपरेशन परफॉर्म हो सकता है। दूसरा क्या है, नेक्स्ट सीक्वेंशियल एड्रेस, या तो आपको एक बार एड्रेस पता लग गया, पहली इंस्ट्रक्शन आपको 220 पे मिल गई, ओके, तो आप ऑटोमेटिकली 21, 22, 23 एंड सो ऑन मैनर में आप रीड करना स्टार्ट करो। ओके, तीन प्रॉपर्टीज हैं, तीन टेक्निक्स हैं, तीन तरीके बताए हैं किन तरीकों से आप जो है नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन का एड्रेस लोगे। या तो आप हर बार इंस्ट्रक्शन रजिस्टर से लो जिसमें गलती होने का चांस नहीं है, बिकॉज इंस्ट्रक्शन रजिस्टर जो है वो वही एड्रेस फेच करेगा जो एग्जैक्टली एड्रेस होगा, बट दिस ऑपरेशन इज वेरी स्लो बिकॉज एक इंस्ट्रक्शन साइकिल में ये ऑपरेशन एक ही बार होगा जस्ट आफ्टर द फेच। ओके, दूसरा क्या है, आपको एक एड्रेस मिल गया 20, 20 के बाद वाला एड्रेस 21, 22, 23 आपने खुद से ही सीक्वेंस जनरेट कर लिया, प्रोसेसर को आपने काउंटर वेरिएबल पे लगाया इंक्रीमेंट मोड पे, तो वो खुद से ही इंक्रीमेंट कराता रहेगा। दूसरा क्या है, सॉरी थर्ड वन इज ब्रांच। अगर कोई ब्रांच इंस्ट्रक्शन आपने लगाई है, अगर कोई ब्रांच इंस्ट्रक्शन आपने लगाई है, लाइक आपने कोई कॉल, जंप, रिटर्न, ऐसी कोई स्टेटमेंट लगाई है, तो आपका जो नेक्स्ट सीक्वेंशियल एड्रेस है ये गलत हो जाएगा। अगर कोई आपका इस तरह का है तो नेक्स्ट सीक्वेंशियल एड्रेस वहां गलत हो जाएगा। ओके, सो दीज आर द 3 टेक्निक्स, फर्स्ट इज यूजिंग इंस्ट्रक्शन रजिस्टर, सेकेंड इज यूजिंग सीक्वेंशियल एड्रेस, थर्ड इज ब्रांच इंस्ट्रक्शन। ओके, सो नेक्स्ट इज सीक्वेंसिंग टेक्निक्स। नेक्स्ट इज सीक्वेंसिंग टेक्निक्स, किन किन टेक्निक से हम सीक्वेंसिंग कर सकते हैं। फर्स्ट इज फॉर नेक्स्ट माइक्रो इंस्ट्रक्शन, दिस इज अ सिंबल ऑफ माइक्रो, एक माइक्रो का सिंबल होता है, वो म्यू बनाते हैं ना, म्यू बोलते हैं इसको, दैट इज माइक्रो। ओके, फॉर नेक्स्ट माइक्रो इंस्ट्रक्शन कंट्रोल मेमोरी एड्रेस इज जनरेटेड, कंट्रोल मेमोरी का जो एड्रेस है वो जनरेट करेंगे हम बाय यूजिंग, नाउ 3 टेक्निक्स आर देयर। द फर्स्ट वन इज करंट माइक्रो इंस्ट्रक्शन, आइदर वी आर यूजिंग करंट माइक्रो इंस्ट्रक्शन, ओके, और वी कैन यूज कंडीशनल फ्लैग्स, जैसे मैंने अभी आपको बताया जंप इफ जीरो, ब्रांच इफ जीरो, कॉल इफ जीरो, या कोई वैल्यू जीरो आ गई तो आपने लिख दिया रिटर्न। ओके, सो वो होंगे कंडीशनल फ्लैग्स या जंप इंस्ट्रक्शंस। एंड थर्ड वन इज कंटेंट ऑफ इंस्ट्रक्शन रजिस्टर, एज वी डिस्कस्ड अर्लियर, या तो आप इंस्ट्रक्शन रजिस्टर से ही वैल्यू लो। ओके, देखिए जो अभी मैंने ऊपर बताया था वही सेम चीजें हैं ये भी, या तो इंस्ट्रक्शन रजिस्टर से वैल्यू निकलेगी या सीक्वेंशियल आप अपने आप वैल्यू देंगे, अदरवाइज ब्रांच कंडीशन से। तो यहाँ पर भी क्या है, करंट माइक्रो इंस्ट्रक्शन मीन्स जो करंट इंस्ट्रक्शन है आप उसका नेक्स्ट सीक्वेंस निकाल लो,
कंडीशनल फ्लैग मीन्स ब्रांच हो गया, और कंटेंट ऑफ इंस्ट्रक्शन रजिस्टर मीन्स आप इंस्ट्रक्शन रजिस्टर से वैल्यू डिटरमाइन करेंगे, ठीक है। वही तीन चीजें हैं यहां पर भी। क्लियर टू एवरीवन और नॉट? नाउ सीक्वेंसिंग टेक्निक्स के बारे में पता लगा आपको, वही तीन तरीके हैं, या तो इंस्ट्रक्शन रजिस्टर से, या करंट इंस्ट्रक्शन से, या फिर ब्रांच से। ओके, नाउ कैटेगरीज ऑफ टेक्निक्स, हम कैटेगरी में इसको डिवाइड करेंगे। तो कैटेगरी कौन कौन सी बनाएंगे, देखिए, टू एड्रेस, सिंगल एड्रेस और वेरिएबल, टू एड्रेस, सिंगल एड्रेस और वेरिएबल, टू एड्रेस, सिंगल एड्रेस और वेरिएबल। टू एड्रेस का मतलब क्या होगा, यहां पर दो तरह के एड्रेस होंगे, सिंगल एड्रेस यानी वन एड्रेस होगा, एंड नेक्स्ट इज वेरिएबल। वेरिएबल फॉर्मेट का मतलब क्या हुआ कि अब आपके पास कंफर्म नहीं है कि वन एड्रेस है, टू एड्रेस है, कितना है। ओके ओके, एज इट्स नेम सजेस्ट, कंफ्यूज मत होना माइक्रो इंस्ट्रक्शन सीक्वेंसिंग टेक्निक्स में और टाइप्स ऑफ इंस्ट्रक्शन फॉर्मेट में, वहां पर भी एड्रेस है कि थ्री एड्रेस, टू एड्रेस, वन एड्रेस। ओके, सो कंफ्यूज ना होना, ध्यान रखना इसमें थ्री एड्रेस नहीं है, टू, वन और वेरिएबल। ओके, नाउ लेट स्टार्ट विद टू एड्रेस फील्ड, लेट स्टार्ट विद टू एड्रेस फील्ड। नाउ दिस इज अ टू एड्रेस फील्ड, द फर्स्ट वन इज CAR, दैट इज कंट्रोल एड्रेस रजिस्टर। कंट्रोल एड्रेस रजिस्टर में क्या होगा, एड्रेस होगा। ओके, दैट एड्रेस मस्ट बी डिकोडेड, एड्रेस मस्ट बी डिकोडेड, और उस एड्रेस को आप मेमोरी में ढूंढेंगे, मेमोरी में ढूंढ के आपने पर्टिकुलर उस एड्रेस से डेटा फेच करेंगे। ओके, जो आपने डेटा फेच किया मेमोरी से, फॉर एग्जांपल आपने जस्ट टेक एन एग्जांपल ऑफ लाइक पेज नंबर 36 ऑफ एनी बुक। ओके, आपने क्या निकाला, पहले तो पेज नंबर 36, उसको आपने कहाँ सर्च किया, इंडेक्स में, इंडेक्स में देखा, पता लग गया आपको। नाउ अब आपने उस पेज नंबर को बुक में ओपन किया। ओके, एंड उस पेज के ऊपर जो कंटेंट्स थे, वो सारे कंटेंट्स आपने लाइक एक पेपर पे नोट किए, या आपने उनको लर्न करने की कोशिश की, तो वो टेम्परेरी एक बफर स्टोरेज आपके माइंड में, जिसमें वो आ गए। ओके, अब उसमें क्या था, आपने लाइक उसके ऊपर चार टॉपिक्स हैं, आपने पहले हेडिंग याद करी उसकी, आपने एक हेडिंग नोट करी, और उस हेडिंग के कॉरस्पॉन्डिंगली सारे टॉपिक्स के नाम आपने नोट कर लिए। ओके, इन केस ऑफ टू एड्रेस वहां पर मैक्सिमम दो ही एड्रेस जा सकते हैं, इन केस ऑफ टू एड्रेस वहां मैक्सिमम उस कंट्रोल लॉजिक के साथ मैक्सिमम दो ही एड्रेस लिख सकते हैं, ठीक है। दिस कंट्रोल लॉजिक इज फर्दर सप्लाइड टू फ्लैग्स एंड ब्रांच लॉजिक। ओके, एंड दिस एड्रेस इज सप्लाइड टू मल्टीप्लेक्सर, बिकॉज ये दोनों एड्रेस जो है मल्टीप्लेक्सर के पास जाएंगे, और इस मल्टीप्लेक्सर की आउटपुट जो है वो फर्दर कंट्रोल एड्रेस रजिस्टर में जाएगी। मल्टीप्लेक्सर की जो आउटपुट है वो फर्दर कंट्रोल एड्रेस रजिस्टर में जाएगी। नाउ व्हाट विल इट डू, जो कंट्रोल सिग्नल यहाँ जनरेट हुआ है, दिस कंट्रोल सिग्नल यूजिंग फ्लैग्स फ्रॉम ALU ब्रांच लॉजिक के साथ मल्टीप्लेक्स होगा, ब्रांच लॉजिक के साथ मिक्स होगा, मल्टीप्लेक्स नहीं होगा, मिक्स होगा, एंड देन इट विल प्रोड्यूस अ एड्रेस सेलेक्शन। कहाँ से आपको एड्रेस सेलेक्ट करना है, कौन सा एड्रेस आपको सेलेक्ट करना है, ठीक है। एंड वो जो सेलेक्शन है एज अ सेलेक्ट लाइन, वो जो आउटपुट होगा एज अ सेलेक्ट लाइन मल्टीप्लेक्सर को दिया जाएगा, दैट इज प्रोवाइडेड टू मल्टीप्लेक्सर एज अ सेलेक्ट लाइन। ओके, एंड बेस्ड ऑन द सेलेक्ट लाइन इनपुट, बेस्ड ऑन द सेलेक्ट लाइन इनपुट द मल्टीप्लेक्सर विल परफॉर्म द टास्क। वो दो इनपुट लेगा और इन दोनों में से कोई एक वैल्यू होगी जो इंस्ट्रक्शन रजिस्टर के पास जाएगी। ओके, मींस सबसे पहले ये इस ऑपरेशन को परफॉर्म करने के लिए क्या करेंगे, इंस्ट्रक्शन रजिस्टर से इंस्ट्रक्शन उठाई, उसका एड्रेस पार्ट मल्टीप्लेक्सर में डाला, मल्टीप्लेक्सर ने इनपुट दिया एड्रेस रजिस्टर को, यहाँ से डिकोड होगा एड्रेस, मेमोरी के पास जाएगा, मेमोरी से कंट्रोल सिग्नल रीड करेगा, दो एड्रेसेस उसके पास आ जाएंगे। वो दो एड्रेसेस में से कौन सा एड्रेस परफॉर्म करना है, दैट डिपेंड्स ऑन द सेलेक्ट लाइंस ऑफ मल्टीप्लेक्सर। और वो कहाँ से आएगा आपके पास, दैट विल कम फ्रॉम फ्लैग्स फ्रॉम ALU एंड कंट्रोल सिग्नल। जो फ्लैग्स आएंगे, लाइक आपने लिखा जंप इफ जीरो, तो फ्लैग जो है वो जीरो का फ्लैग सेट किया,
और कंट्रोल सिग्नल आया जंप के लिए, तो इन दोनों को इकट्ठा किया, तब आपके पास एक एड्रेस फील्ड जनरेट होगा, उस एड्रेस फील्ड के ऊपर आप ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे। ओके, ध्यान रखने वाली बात क्या है, टू एड्रेस फील्ड में यहां पर दो एड्रेसेस होंगे, टू एड्रेस फील्ड में यहां पर सिर्फ दो ही एड्रेसेस होंगे। ओके, नाउ सी मल्टीप्लेक्सर इट सर्व्स एज अ डेस्टिनेशन फॉर बोथ एड्रेस फील्ड प्लस इंस्ट्रक्शन रजिस्टर। ये डेस्टिनेशन रहेगा किसके लिए, एड्रेस फील्ड और इंस्ट्रक्शन रजिस्टर के लिए। बेस्ड ऑन एड्रेस सिलेक्शन इनपुट मल्टीप्लेक्सर ट्रांसमिट्स आइदर द ऑप कोड और वन ऑफ द टू एड्रेसेस टू द कंट्रोल एड्रेस रजिस्टर बेस्ड ऑन द सिलेक्शन। मैंने कहा था बेस्ड ऑन दिस सेलेक्शन आइदर ऑफ टू एड्रेसेस और द ऑपकोड फ्रॉम इंस्ट्रक्शन रजिस्टर और डेटा और एड्रेस फ्रॉम इंस्ट्रक्शन रजिस्टर इज प्रोवाइडेड टू कंट्रोल एड्रेस रजिस्टर। बेसिकली सी ए आर के अंदर क्या वैल्यू जाएगी, दैट डिपेंड्स ऑन दिस कंट्रोल लॉजिक एंड दिस सेलेक्ट इनपुट। क्लियर? नाउ सी ए आर इज, इसको कार कार मत पढ़ना, इट इज सी ए आर कंट्रोल एड्रेस रजिस्टर is subsequently decoded to produce. So CAR is subsequently decoded to produce next micro instruction address. Control address register क्या कर रहा है, वो subsequently बार बार address को decode कर रहा है for next micro instruction address के लिए. Basically if you are seeing the diagram, CAR is decoding and providing the memory address, और बेस्ड ऑन दैट एड्रेस मल्टीप्लेक्सर विल बी सेलेक्टेड एंड अगेन नेक्स्ट एड्रेस इज डिपेंडिंग ऑन फर्दर द फर्स्ट वन। जब आपके पास पहला आया, फर्स्ट एड्रेस रीड किया आपने कंट्रोल, उससे जो एड्रेस निकला मींस फर्स्ट एड्रेस के ऊपर नेक्स्ट एड्रेस, नेक्स्ट के ऊपर नेक्स्ट और उससे नेक्स्ट, उससे नेक्स्ट, इस तरीके से आपके पास एड्रेसेस जो है वो डिपेंड कर रहे हैं। ओके, पहला एड्रेस जो है, जो सेकेंड एड्रेस है वो पहले पे डिपेंड कर रहा है और जो थर्ड एड्रेस है वो सेकेंड पे डिपेंड कर रहा है। इस तरीके से आपके पास एड्रेसेस जो हैं वो एक के बाद एक जनरेट किए जाएंगे। ओके, नाउ ब्रांच लॉजिक इट प्रोवाइड्स एड्रेस सिलेक्शन सिग्नल्स। ब्रांच लॉजिक क्या करेगा इसमें, इट प्रोवाइड्स एड्रेस सिलेक्शन सिग्नल्स, इट्स इनपुट कंसिस्ट्स ऑफ कंट्रोल यूनिट फ्लैग्स, कंट्रोल यूनिट फ्लैग्स प्लस बिट्स फ्रॉम कंट्रोल पोर्शन ऑफ माइक्रो इंस्ट्रक्शन। ठीक है, ये ब्रांच लॉजिक है इसका, ये जो ब्रांच लॉजिक है ये क्या कर रहा है, फ्लैग्स, फ्लैग्स कहाँ से आते हैं, ALU से, प्लस कंट्रोल कंट्रोल सिग्नल जो जनरेट हुए हैं, जो कंट्रोल सिग्नल जनरेट हुए हैं वो कंट्रोल सिग्नल और फ्लैग्स, इन दोनों को जब आप एक साथ सेलेक्ट करा रहे हो तो वो कहाँ जा रहे हैं, ब्रांच लॉजिक में, और ब्रांच लॉजिक फर्दर आपको जो सिग्नल प्रोड्यूस करेगा, that produced signal is your selection of multiplexer. Okay, means ये काम कैसे करेगा उसको समझिए। आपके पास एक एड्रेस आया, उसको डिकोड किया, मेमोरी से फेच किया, एक कंट्रोल सिग्नल बन गया, फॉर लाइक फॉर एडिशन बन गया या सब्ट्रैक्शन बन गया, कोई किसी एक ऑपरेशन के लिए बन गया। उसी कंट्रोल सिग्नल के साथ उसने नेक्स्ट एड्रेसेस भी बता दिया आपको कि अब अगली इंस्ट्रक्शन जो है वो कहाँ कौन से एड्रेस से लेनी है। ओके, जब आपने नेक्स्ट एड्रेस लिया तो अब या तो आप ये नेक्स्ट एड्रेस लोगे या नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन लोगे। ओके, एक ही ऑपरेशन हो रहा है, उस एक ऑपरेशन से ही आप एड्रेस लोगे, या तो जो इंस्ट्रक्शन आप एग्जीक्यूट कर रहे हो उसी से आप एड्रेस लोगे या फिर आप किसी दूसरे से एड्रेस लोगे। ओके, अगर इंस्ट्रक्शन कंप्लीट हो चुकी है तो आप नई इंस्ट्रक्शन लोगे, नई इंस्ट्रक्शन आएगी आपको IR से, इंस्ट्रक्शन रजिस्टर से, एंड इफ अगर आपकी इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट नहीं हुई है पूरी तो आप पुरानी इंस्ट्रक्शन के ही कंप्लीट करोगे और उसके जो सबसीक्वेंट एड्रेसेस होंगे उनको रीड करोगे। ओके, कॉन्सेप्ट समझ में आया? अब ये कैसे पता लगेगा कि कब आपको उसी इंस्ट्रक्शन को रीड करना है या आपको नई इंस्ट्रक्शन रीड करना है, ये बताएगा आपको फ्लैग्स एंड ब्रांच लॉजिक। ओके, व्हेन व्हेन आपकी एक इंस्ट्रक्शन में मैक्सिमम दो एड्रेसेस, दो माइक्रो इंस्ट्रक्शन, मतलब ये वाला अगर टू एड्रेस फील्ड की बात करते हैं तो ये टू एड्रेस फील्ड जो आगे आने वाली दो माइक्रो इंस्ट्रक्शन है उनके एड्रेसेस को लेके चलता है। मींस यू आर एग्जीक्यूटिंग फर्स्ट स्टेप, ये आपको सेकंड और थर्ड तक का जो है आपको रेफरेंस देता रहेगा, बट इन केस ऑफ सिंगल यू हैव ओनली वन एड्रेस फील्ड,
इन केस ऑफ सिंगल यू हैव ओनली वन एड्रेस फील्ड, और ये वन एड्रेस फील्ड जो है ये आपको सिर्फ नेक्स्ट माइक्रो इंस्ट्रक्शन के लिए बताता रहेगा. ओके, नेक्स्ट माइक्रो इंस्ट्रक्शन बताना है, दैट्स व्हाई इसके अंदर प्लस वन है, इट मींस इंक्रीमेंटिंग. ओके, आप इंक्रीमेंट करोगे. डायग्राम बिल्कुल वैसा ही है. ओके, सी ए आर डिकोडर मेमोरी कंट्रोल लॉजिक. नाउ सी, सी ए आर से डिकोडर, मेमोरी, मेमोरी से कंट्रोल, कंट्रोल से एड्रेस. एड्रेस का जो आउटपुट है वो मल्टीप्लेक्सर में गया. फ्लैग से ब्रांच लॉजिक, ब्रांच लॉजिक से मल्टीप्लेक्सर. नाउ सी ए आर में प्लस वन करके मल्टीप्लेक्सर में दिया है यहाँ पर, और यहाँ पर थोड़ा सा डिफरेंस है. यहाँ पर सी ए आर को मल्टीप्लेक्सर में नहीं दिया गया था, बट अब सी ए आर को मल्टीप्लेक्सर में दिया है. नाउ व्हाट इज द बेनिफिट ऑफ डूइंग दिस? बेनिफिट ऑफ डूइंग दिस इज, बेनिफिट ऑफ डूइंग दिस इज, अगर आपके पास एक ही है एड्रेस, सीक्वेंशियल एड्रेस आप जनरेट कर रहे हो, इस केस में जो एड्रेस जनरेट होगा वो सीक्वेंशियल नहीं होगा. सीक्वेंशियल एड्रेस इफ यू वांट टू जनरेट, तो वो प्लस वन की सीक्वेंस से जनरेट कराओगे, एंड दैट्स व्हाई सी ए आर कंट्रोल एड्रेस रजिस्टर को एक आपने ऑटो इंक्रीमेंटिंग मोड पे लगाया, और मल्टीप्लेक्सर को आपने वही वाली वैल्यू दी जो ऑटो इंक्रीमेंट मोड में वो वैल्यू खुद से जनरेट करेगा. ठीक है, क्लियर हुआ? सेम मल्टीप्लेक्सर के पास इनपुट आएगी, कहां कहां से आएगी? आईआर से एंड एड्रेस से, और वो आउटपुट कहां देगा? सीएआर में. आउटपुट कहां देगा वो? सीएआर, दैट इज कंट्रोल एड्रेस रजिस्टर. नाउ लेट्स सी दिस. नाउ फर्स्ट ऑफ ऑल सी द डिसएडवांटेज ऑफ टू एड्रेस. इट रिक्वायर्स मोर बिट्स इन माइक्रो इंस्ट्रक्शन देन अदर अप्रोचेस. ओके, मींस इसमें साइज ज्यादा बड़ा है, इसमें साइज बड़ा है, और साइज बड़ा है सो अब क्या होगा, आपको स्मॉल करना है, तो आपने एड्रेस को जो दो थे उनको हटाकर एक कर दिया. नाउ अब आपने क्या किया, दो एड्रेसेस को हटाकर एक एड्रेसेस कर दिया. एक एड्रेस की जो है दैट इज सिंगल एड्रेस फील्ड. सिंगल एड्रेस फील्ड की जो डायग्राम है वो इस तरीके से बनेगा. नाउ ऑप्शंस फॉर नेक्स्ट एड्रेसेस, कहां कहां से आपके पास एड्रेसेस आ सकते हैं माइक्रो इंस्ट्रक्शन में? फर्स्ट, या तो एड्रेस फील्ड से आएगा, या फिर इंस्ट्रक्शन रजिस्टर से आ जाएगा, या फिर नेक्स्ट सीक्वेंशियल से आ जाएगा. सीक्वेंशियल के लिए हमने प्लस वन का लॉजिक लगा दिया है, इंस्ट्रक्शन रजिस्टर के लिए आपने आईआर कनेक्ट कर दिया है, और एड्रेस फील्ड वो आपके पास कंट्रोल सिग्नल के साथ ही जनरेट होगा. ओके, तो तीन ऑप्शन हैं आपके पास. उन तीन ऑप्शन में आपके पास अलग अलग एड्रेसेस आप जनरेट करा सकते हो. नाउ एड्रेस सिलेक्शन सिग्नल्स डिटरमाइन व्हिच एड्रेस इज, व्हिच ऑप्शन इज सिलेक्टेड. मींस अब आपके पास तीन ऑप्शंस हैं, अब कौन सा एड्रेस आपने लिया है, दैट डिपेंड्स ऑन द सिलेक्शन सिग्नल्स, दैट डिपेंड्स ऑन द सिलेक्शन सिग्नल्स. क्लियर? Now next is, address field will often not be used. There is some inefficiency in the micro instruction coding scheme. Why? जो address field है, अगर वो आप use नहीं कर रहे हो, means in this case, अगर आप बार बार sequential address ले रहे हो और ये address field use नहीं हो रही है, तो unnecessary calculation करनी पड़ रही है इस address की, और unnecessary calculation में time wastage है. Unnecessary calculation में time wastage है, जिससे आपका जो operation है वो slow हो रहा है. Okay? So this is the main problem with this scheme. Clear? Now last one is variable format. As its name suggests, it's variable format. Address decoder, CAR, address decoder, मेमोरी, कंट्रोल बफर रजिस्टर. बफर रजिस्टर में कंट्रोल सिग्नल्स होंगे जो ब्रांच लॉजिक में जाएंगे. उसके अलावा आपके पास क्या रहेगा, एक आपके पास ये, दिस इज द पोर्शन फॉर वेरिएबल एड्रेस. ओके, दिस इज द पोर्शन फॉर वेरिएबल एड्रेस. ओके, दिस इज द पोर्शन फॉर वेरिएबल एड्रेस. एंड वेरिएबल एड्रेस में जो इनपुट है, दैट इज डिपेंडिंग ऑन द इनेबल एंड गेट फंक्शन लॉजिक. जरूरी नहीं है ये आपने लगाना है, लगाओ, नहीं लगाना अगर छोड़ना चाहते हो या भूल गए हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, हटा सकते हो. ठीक है, इट इज जस्ट एन इनेबलिंग कि कौन सा वाला एड्रेस आप इनेबल कर रहे हो,
जिसको आप रीड करना चाहते हो, वो जो भी एड्रेसेस है कोई एक एड्रेस एक बार में इनेबल होगा, एंड दैट इज फर्दर प्रोवाइडेड टू मल्टीप्लेक्सर. आउटपुट ऑफ ब्रांच लॉजिक इज प्रोवाइडेड टू मल्टीप्लेक्सर. मल्टीप्लेक्सर में इंस्ट्रक्शन रजिस्टर भी कनेक्टेड है. एंड नाउ एज इट इज वेरिएबल सो इट कंबाइंस सिंगल एंड टू वेरिएबल. इट कंबाइंस सिंगल एज वेल एज टू वेरिएबल टू एड्रेस फील्ड. सो अगर आपके पास सीक्वेंस कॉन्टिन्यूसली एग्जीक्यूशन पर है, मींस यू आर एग्जीक्यूटिंग ए बी सी डी, और आप ऐसा ही सीक्वेंस जनरेट करना चाहते हो जो एड्रेसेस का है, तो आप प्लस वन लॉजिक से जनरेट कर सकते हो. उसमें आपको ये इतने एड्रेसेस की इनेबल की गेट फंक्शन लॉजिक की किसी चीज़ की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है. बट इफ़ यू डू नॉट विश, अगर आपके पास जो एड्रेस है वो सिक्वेंशियल नहीं आ रहा या ब्रांच इंस्ट्रक्शन लग गई है, तो इन दैट केस दिस एड्रेस विल नॉट बी रेडिड और एग्जीक्यूटेड. सो उस केस में जो आपके पास एड्रेस यहाँ से आएगा कोई एक एड्रेस, दैट एड्रेस विल बी यूज बाय द मल्टीप्लेक्सर. ओके, इट इज नथिंग बट इट इज जस्ट सेइंग कि इंस्ट्रक्शन, माइक्रो इंस्ट्रक्शन आपको कैसे पैटर्न में एक पाइपलाइन लगाना है, सीक्वेंस कैसे जनरेट होगा, एंड बेस्ड ऑन दैट सीक्वेंस आप नेक्स्ट माइक्रो ऑपरेशन को कैसे परफॉर्म कराएंगे. क्लियर. नेक्स्ट इज एड्रेस जनरेशन. टेक्निक्स फॉर एड्रेस जनरेशन कैन बी डिवाइडेड इनटू टू पार्ट्स. दो तरह से एड्रेस जनरेशन कर सकते हैं, एक्सप्लिसिट और इम्प्लिसिट. एक्सप्लिसिट मींस जो माइक्रो इंस्ट्रक्शन में ऑलरेडी प्रोवाइडेड नहीं होगा, दैट इज नोन एज एक्सप्लिसिट. इम्प्लिसिट मींस आप बाय डिफॉल्ट माइक्रो इंस्ट्रक्शन में उसका लॉजिक पहले से प्रोवाइड करेंगे. सो एक्सप्लिसिट इज एड्रेस इज एक्सप्लिसिटली अवेलेबल इन माइक्रो इंस्ट्रक्शन. माइक्रो इंस्ट्रक्शन में अलग से आपने एड्रेस मेंशन किया है, ओके, उसका लॉजिक नहीं है, अलग से आपने मेंशन किया दैट दिस इज द एड्रेस. एंड इम्प्लिसिट इट रिक्वायर एडिशनल लॉजिक, इट रिक्वायर्स एडिशनल लॉजिक टू जनरेट द एड्रेस. सो इम्प्लिसिट इज इट रिक्वायर्स एडिशनल लॉजिक टू जनरेट इट एड्रेस. नाउ सी इन केस ऑफ एक्सप्लिसिट नो लॉजिक इज देयर, नो लॉजिक रिक्वायरमेंट इज देयर, इट इज जस्ट एन एड्रेस गिवन, that is explicit. But in case of implicit, the additional logic will be there to calculate the address automatically, to calculate the address automatically. Explicit में address given होगा, implicit में एक logic होगा जो उस address को अपने आप बार बार calculate कराता रहे. Okay? Explicit के example है two field, unconditional branch. Yes. तो एक्सप्लिसिट एड्रेस जनरेशन की जो एग्जांपल है वो कौन से हैं, टू एड्रेस फील्ड्स, आपके पास एड्रेस जो है ऑलरेडी माइक्रो इंस्ट्रक्शन में गिवन है. अनकंडीशनल ब्रांच, कोई कंडीशन नहीं है, जैसे जंप एफ जीरो, जंप एफ नॉट जीरो, ये कंडीशंस हैं. जस्ट आपने कोई कंडीशन नहीं लगाई, आपने डायरेक्टली कॉल स्टेटमेंट लगा दी या जंप स्टेटमेंट लगा दी, जैसे गो टू स्टेटमेंट लगाते हैं सी में, बिल्कुल वैसे ही सीक्वेंस चल रहा है. सीक्वेंस चलते चलते आपने एक आगे गो टू स्टेटमेंट लगा दी प्रोग्राम में, तो वो क्या है, बिना किसी कंडीशन के आपने जंप करा दिया, गो टू कर दिया, वो अनकंडीशनल ब्रांच होता है. सेकंड, थर्ड इज कंडीशनल ब्रांच, अगर रिजल्ट जीरो है सिर्फ तभी जंप करे. सो इन सब केसेस में आपको एक्सप्लिसिटली मेंशन करना पड़ेगा एड्रेस. ओके, अगर आपने गो टू लगाया कोई भी, चाहे किसी कंडीशन पे लगाया चाहे बिना कंडीशन के लगाया, इन दैट केस आपको गो टू के साथ उस पर्टिकुलर इंस्ट्रक्शन का एड्रेस भी तो लिखना पड़ेगा. सो दैट मीन्स आप एक्सप्लिसिटली एड्रेस मेंशन कर रहे हैं. And what is the meaning of implicit? Implicit meaning mapping, addition and residual control. Mapping means आप बता रहे हो कि पहला address यहाँ है, दूसरा address वहाँ है, तीसरा address वहाँ है, तो logic लगाया आपने. Now see this, like this is the logic plus one. Okay, तो ये implicit में आएगा. This plus one is a implicit one. ये एक logic आपने implement किया है. Okay, वो always increment करता रहेगा. Addition जो है ये उसी का एग्जांपल है. ओके, एंड रेसिडुअल कंट्रोल मींस जो भी इंस्ट्रक्शन बची हैं उस बची हुई इंस्ट्रक्शंस को एग्जीक्यूट कराने के लिए. रेसिडुअल मींस लेफ्ट ओवर. ओके, टू फील्ड अप्रोच जो हमने अभी डिस्कस किया था, जिसमें दो एड्रेसेस होते हैं. टू अल्टरनेटिव एड्रेसेस आर अवेलेबल विद ईच माइक्रो इंस्ट्रक्शन. एक इंस्ट्रक्शन में दो एड्रेसेस रहेंगे. Using either a single or two address field or variable format.
आप इस पे कोई भी यूज कर लो, सिंगल कर लो, टू कर लो या वेरिएबल कर लो, वेरियस ब्रांच इंस्ट्रक्शंस कैन बी इंप्लीमेंटेड। टू फील्ड में क्या है, आप ब्रांच इंस्ट्रक्शन भी लगा सकते हो, वन सिंगल एड्रेस, टू एड्रेस और वेरिएबल एड्रेस फील्ड, कोई भी फॉर्मेट आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। इन केस ऑफ कंडीशनल ब्रांच, कंडीशनल ब्रांच में क्या क्या चीज़ें हो सकती है, जैसे मैंने बताया आपको जंप इफ जीरो, जंप इफ नॉट जीरो, तो ये कंडीशंस हैं, ओके। और जो जीरो नॉन जीरो वैल्यूज हैं, लाइक पॉजिटिव है, नेगेटिव है, साइन नंबर है, अनसाइन नंबर है, ये सारे के सारे फ्लैग्स होते हैं, एंड दीज फ्लैग्स आर अ पार्ट ऑफ ALU, सो ALU फ्लैग्स यूज किए जा सकते हैं, ओके। पार्ट ऑफ ऑपकोड और एड्रेस मोड फील्ड, पार्ट ऑफ ऑपकोड और एड्रेस मोड फील्ड ऑफ माइक्रो इंस्ट्रक्शन, ऑफ माइक्रो इंस्ट्रक्शंस मींस कंडीशनल ब्रांचिंग किस किस पे डिपेंड करेगा, या तो ALU फ्लैग पे जिससे आप जो है जंप करा रहे हो, कॉल करा रहे हो जो भी, या फिर ऑपकोड और एड्रेस मोड पे, ऑपकोड और एड्रेस मोड पे डिपेंड करेगा। थर्ड इज पार्ट ऑफ सेलेक्टेड रजिस्टर सच एट साइन बिट, साइन बिट पे डिपेंड करेगा, पॉजिटिव नंबर है, नेगेटिव नंबर है। कंट्रोल यूनिट स्टेटस बिट विद इन द कंट्रोल यूनिट, कंट्रोल यूनिट का स्टेटस बिट, स्टेटस बिट क्या होता है, जैसे कंट्रोल वर्ड होता है ऐसे स्टेटस वर्ड होता है। जनरल रजिस्टर ऑर्गेनाइजेशन में आपने कंट्रोल वर्ड पढ़ा था जिसमें सेलेक्ट ए, सेलेक्ट बी, सेलेक्ट डी और OPR, ये वैल्यूज थी। सेम इसी तरीके से स्टेटस वर्ड होता है जो ये बताता है कब आपका इनपुट आ रहा है, कब आउटपुट है, कब हाई है, कब लो है, दैट इज नोन एज स्टेटस, ओके। और जो पर्टिकुलर किसी डिवाइस का स्टेटस शो करती है बिट, दैट बिट इज नोन एज स्टेटस बिट, ओके। सो स्टेटस बिट ऑफ कंट्रोल यूनिट विल ऑल्सो टेल यू द कंडीशन, ओके। कब आप, अगर आपको कोई कंडीशन है तो वो भी एक स्टेटस बिट भी कंडीशन ही बताएगी आपको, ओके। मैपिंग विल डिस्कस इट इन नेक्स्ट क्लास, ओके। एक बार इसको रिवाइज कर लीजिएगा, देख लीजिएगा, कोई डाउट हो देन प्लीज फील। वेल दिस इज ऑल फॉर टुडे, थैंक यू वेरी मच फॉर योर पेशेंस लिसनिंग। प्लीज फील फ्री टू आस्क फॉर क्वेरीज, यू कैन फाइंड आवर कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स जस्ट बिलो द वीडियो। थैंक यू वंस अगेन, हैव अ नाइस डे, थैंक यू।